Well, SNEEZE, स्नीज। स्नीज का मतलब होता है छींकना। SNEEZE, स्नीज। स्नीज का मतलब छींकना। दिस गर्ल इज स्नीजिंग, यह लड़की छींक रही है। दिस गर्ल इज स्नीजिंग, यह लड़की छींक रही है। मैंने भी खांस दिया। वेल, HAWK, हॉक। हॉक एक चिड़िया का भी नाम है, जिसे हम बोलते हैं बाज। बाज पक्षी का नाम सुना होगा आपने। लेकिन हमारा यहाँ पे हम कितने तरीके की बॉडी की एक्टिविटीज हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे हॉक का मतलब है खखारना। HAWK, हॉक। हॉक मतलब खखारना। अब ध्यान से देखो, खखारने की आवाज से काफी मैच भी कर रहा है, ज्यादा रटना नहीं है। खखारते कैसे, अब मैं करके नहीं बताऊंगा, बट लाइक दैट। ठीक, तो हॉक और खखारते कैसे, वॉक, लाइक दैट। तो आप याद कर लो। रिंज माउथ, RINSE, रिंज। MOUTH, माउथ। रिंज माउथ। रिंज माउथ का मतलब होता है कुल्ला करना। मुंह में, ये लड़की देखो मुंह में पानी ली है और कुल्ला कर रही है। द सिचुएशन इज कॉल्ड, अगर मुझे इंग्लिश में बोलना होगा तो मैं बोलूंगा, दिस गर्ल इज रिंजिंग माउथ, ये लड़की कुल्ला कर रही है। दिस गर्ल इज रिंजिंग माउथ। एक्चुअली सिर्फ रिंज, RINSE, रिंज, केवल रिंज का मतलब होता है खंगालना। जैसे अगर आप कपड़ा देखेंगे, कपड़े को धुलने के बाद क्या करते हैं आप, खंगालते हैं, यू रिंज योर क्लॉथ। इसी तरीके से मुंह को जब रिंज किया तो रिंज माउथ, जिसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, कुल्ला करना। गार्गल, GARGLE, गार्गल। गार्गल का मतलब होता है गलाला करना। आप लोगों ने एक मूवी देखी होगी, अतिथि तुम कब जाओगे। अतिथि तुम कब जाओगे मूवी में आप देखेंगे, जो परेश रावल रहता है वो सुबह सुबह 4 बजे उठ के पूरी फैमिली को जगा देता है अपने गलाला से। वो इतना तेज गलाला करता है, इतना तेज वो गार्गल करता है कि पूरी फैमिली डर के जग जाती है। तो दैट इज द सिचुएशन। एक्चुअली गार्गल का मतलब होता है गलाला करना, सिंपल, GARGLE। नेक्स्ट, यॉन, YAWN, यॉन। यॉन का मतलब होता है चम्हाई लेना। इन द गिवन पिक्चर यू कैन सी दिस कैट इज यॉर्निंग, ये बिल्ली जम्हाई ले रही है। एक्चुअली ऐसा लोग कहते हैं, आई डोंट नो कितना सच है, अब आप लोग चेक कर लेना, कि अगर आपको यॉन का मतलब पता है कि यॉन का मतलब होता है जम्हाई लेना, तो 10 में से 7 बार, मतलब 70% केस में आप जब यॉन वर्ड को पढ़ेंगे तो आपको जम्हाई आ जाएगी। चेक कर लीजिएगा, मुझे बताइएगा, आई एम नॉट श्योर। स्ट्रेच, STRETCH, स्ट्रेच। स्ट्रेच का मतलब होता है अंगड़ाई लेना। जैसे आप कुर्सी पे बहुत देर से बैठे हैं, बैठे बैठे पूरा बदन टूट रहा है, तो आप क्या करते हैं, अंगड़ाई लेते हैं। कई बार आप सो के उठते हैं तब भी अपनी बॉडी को क्या करते हैं, स्ट्रेच करते हैं, अंगड़ाई लेते हैं। दैट इज द कॉन्सेप्ट। NAP, नैप। नैप का मतलब होता है झपकी लेना। ये सोने से अलग होता है। जैसे आप काम कर रहे हैं, काम करते करते टेबल पे ही एक नींद मार लिए, 10 मिनट का, 15 मिनट का, बोलते नहीं मेरी आंख लग गई, आई गॉट अ नैप। क्या बोलेंगे, मेरी आंख लग गई। इंग्लिश में बोलेंगे आई गॉट अ नैप।
आजकल तो कई सारी कंपनियों में नैपिंग सेंटर बनाए जाते हैं, जिससे आप दोपहर में काम करने के बाद, लंच करने के बाद स्पेशली आप 15 मिनट 20 मिनट की झपकी मार सकें, नैप मार सकें। नैप मतलब झपकी लेना। साउंड स्लीप, SOUND, साउंड, SLEEP, स्लीप। कभी भी साउंड स्लीप का मतलब आप ये मत समझिएगा कि आवाज कर करके सोना, एग्जैक्टली बिल्कुल नहीं। साउंड स्लीप का मतलब होता है गहरी नींद, गहरी नींद में सोना। जब कोई गहरी नींद में सोता है तो वहाँ पे क्या होता है, साउंड स्लीप होता है। जैसे कि मैं गहरी नींद में सोया था, चोर मेरे घर में घुसा और मुझे पता नहीं चला। इसे मैं इंग्लिश में बोलूँगा, आई वॉज इन साउंड स्लीप, द थीप entered my home and I did not know, मुझे पता नहीं चला। snore, SNORE, snore। snore का मतलब होता है खर्राटा मारना। कई लोग सोते समय खर्राटा मारते हैं ना, उसी को बोलते हैं स्नोर। अब देख लो यहाँ पे, शादी वादी करने से पहले चेक कर लेना कि कहीं लड़की या जो लड़का, दोनों में से कोई भी स्नोर तो नहीं करते हैं। नहीं, पूरी जिंदगी तुम्हारी बेकार होने वाली है। देख लो, अब ये लड़की स्नोर मार रही है, ये बेचारा कान दबा के अपना सोया हुआ है। कुत्ता भी नीचे जग रहा है बेड के नीचे, आप देखोगे ध्यान से। इधर ये चांद है जो बेड वो है, वो भी बेचारा कान ढक के बैठा हुआ है। तो दैट इज द सिचुएशन। तो स्नोर से बच के रहियो भैया। स्नोर का मतलब खर्राटे लेना, SNORE, स्नोर। टॉस एंड टर्न, TOSSAND, TURN, टर्न। टॉस एंड टर्न का मतलब होता है करवट बदलना। इन एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं, लिखा हुआ है, आई केप्ट टॉसिंग एंड टर्निंग whole night। आई केप्ट टॉसिंग एंड टर्निंग whole night की हिंदी होगी, मैं रात भर करवट बदलता रहा। सोमनाम्बुलिस्ट, SOMNAMBULIST। फिर से एक बार, SOMNAMBULIST, सोमनाम्बुलिस्ट। सोमनाम्बुलिस्ट का मतलब होता है वन हु वॉक्स while स्लीपिंग, ऐसा आदमी जो सोने के दौरान चलता हो। कई लोग होते हैं ना नींद में चलने वाले। सोमनाम्बुलिस्ट का मतलब नींद में चलने वाले। यही लोग होते हैं जिनकी वजह से गांव में लोगों को भूत दिखाई पड़ता है। एक्चुअली ये मिलेंगे आपसे, अच्छे से बात भी करेंगे सुबह, लेकिन इन्हें कुछ भी याद नहीं रहेगा। जब आप इनसे पूछेंगे तुम मुझसे वहाँ मिले थे, बोलेंगे क्या बात करते, मैं तो सो रहा था। अब क्या होगा आपके दिमाग में होगा, तो मैं जिससे मिला था वो कौन था, भूत था। बहुत सारी बातें होती हैं, लेट्स सी। तो सोमनाथ पुलिस से बच के रहियो। BURP, बप। बप का मतलब होता है डकार लेना। कई बार होता है ना, लोग खाते समय डकार मार देते हैं। अब देख लो इस पिक्चर में, ये बगल वाला बंदा है, इसने डकार मार दी, इस लड़की को प्रॉब्लम हो रही है ना। यहाँ पे एक स्टेटमेंट भी नीचे लिखा हुआ है, इसने बोला प्लीज एक्सक्यूज मी, मुझे माफ़ करिएगा, वाइल आई एरेक्टेट बर्प, जब मैं क्या करूँ, अभी मैं बर्प निकाल रहा हूँ, डकार मार रहा हूँ। दैट फेल्ट गुड, अच्छा लगा। तो लड़की बोल रही है यू आर डिस्गस्टिंग, तुम बहुत बुरे हो, है ना। तो ये बोल रहा है बट आई अपोलोजाइज, लेकिन मैंने माफ़ी मांगी थी। एंड ओ आई फील अनदर वन, मुझे फिर से
डकार आ रही है, दैट इज द सिचुएशन. व्हाट कैन वन डू फॉर दैट? स्निफ, SNIFF, स्निफ. स्निफ का मतलब होता है सूंघना. एक्चुअली स्मेल का मतलब भी सूंघना होता है, स्निफ का मतलब भी सूंघना होता है. बट डिफरेंस क्या है? स्निफ में हम जोर लगा के सूंघते हैं, ध्यान देते हैं, लाइक दैट. जबकि स्मेल में आप कमरे में घुसे, अगरबत्ती जल रही है, आपको महक गई, वो आपने क्या किया? स्मेल किया. लेकिन आप कमरे में घुसे और आपको हल्का हल्का शराब की महक आई, तो आप नाक तेज करते हैं, यार कहाँ से आवाज, मतलब कहाँ से महक आ रही है. नाक पे जोर डालते हैं. इसीलिए जो कुत्ते होते हैं, खोज करते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं? स्नीफर डॉग्स. आगे मिलेगा. रख रही है, ऊपर की तरफ दम लगा रही है. जबकि इसमें नाक छींक रही है. दैट इज द सिचुएशन. स्नीफर डॉग्स मैंने पहले डिस्कस किया था. खोजी कुत्ते जो बहुत तेज सूंघते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं? स्नीफर डॉग्स. SNIFFER डॉग्स. लिख लीजिए. म्यूकस. MUCUS. म्यूकस. म्यूकस के ढेर सारे मतलब होते हैं. जैसे कि जो हमारी नाक बह रही है, बहती जो लिबलिबा लिबलिबा निकलता है आपके नाक से, उसको हम म्यूकस बोलते हैं. जो आंख में कीचड़ होती है, उसको भी म्यूकस बोलते हैं. और चोट लगने पे जो मवाद बनता है, उसे भी हम क्या बोलते हैं? म्यूकस. बट चित्र बहुत गंदा है, इसलिए जल्दी से आगे बढ़ जाओ. आप लोग अब तक बोर हो चुके होंगे इस चित्र को देख के. सो लेट्स गो. ईयर वैक्स. EARWAX. ईयर वैक्स. ईयर वैक्स का मतलब होता है, भाई कान में मोम जैसा क्या होता है? खूंट. हाँ, ईयर वैक्स. ईयर मतलब कान और वैक्स मतलब मोम. ईयर वैक्स का मतलब कान की मोम, मतलब खूंट. ये लड़की खूंट निकाल रही है.